नमस्कार दोस्तों, आपका अपने समाधान चैनल पे स्वागत है। आज हम कोल्ड और कफ एक अपना जो इंडियन कल्चर में होता है, इंडियन काफ़ी यूज़ करते हैं इसको। इसमें तुलसी हो गई, 2-3 पत्ते तुलसी के, अदरक होगी, और ये जो टर्मरिक है, जो हल्दी मैंने कच्ची हल्दी ली है, क्योंकि कच्ची हल्दी का ही उपयोग करके हमारे को जो कोल्ड एंड कफ पानी जो हम सिरप टाइप बनाते हैं, हमारे को जो कच्ची हल्दी है जो आजकल बहुत ही कॉमन मिल जाती है, उसी में फ़ायदा है। तो हमने इन तीनों मिश्रण को, जिसमें एक होली बेसल जिसको हम तुलसी कहते हैं, कच्ची हल्दी होगी और अदरक जिंजर हो गया, इसको हम पानी में 5 से 10 मिनट हमें इसको उबालना है। 200 से 300 ml पानी लेके हम उसको किसी भी बोल में डाल लेंगे। तो 5 से 10 मिनट के बाद जैसे उबाला आएगा,